नंबर 1 दोस्तों, रोल्स रॉयल कारें हाथ से बनाई जाती है। नंबर 2 मित्रों, रोल्स रॉयल कार का इंजन इतना शांत होता है कि आपकी घड़ी की टिक टिक आवाज भी सुनी जा सकती है। नंबर 3 दोस्तों, आपने देखा होगा कि रोल्स रॉयल कारों का नाम भूतों से रखा जाता है। ऐसा क्यों? दोस्तों, रोल्स रॉयल का कहना है कि उनकी कार आत्मा की तरह शांत है, इसलिए उनकी कार का नाम भूत के नाम पर रखा जाता है। नंबर 5 दोस्तों, इस टॉय कार की कीमत एक इनोवा कार से भी ज्यादा है। जहाँ इनोवा की कीमत ₹24 लाख है तो वो 30 लाख। नंबर 6 दोस्तों, आप जानते हैं कि रोल्स रॉयल कार के पहिए का लोगो नहीं हिलता।